Some of the important things you must remember all the time.
as our honorable director has categorically pointed out, we faced the crisis in some previous years. You should not make your own enjoyment in a very hazardous manner. Try not to go there. Try to abstain yourself from such type of activities. And if you are following the rules and regulations of the Banaras Hindu University in true spirit, there is no possibility to be endanger your life and your whatever curriculum is also there. The rules of the hostel, rules of the institute, rules of the classes must be followed in true sense. Attendance is fully compulsory. As Dean Saab has pointed out, that your marks are also assigned with your attendance. So dear students, please follow. This is my humble submission to all of you. You are joining us. So follow in true spirit all the rules, regulations and traditions of the Banaras Hindu University. In the next month we are going to celebrate our national festival, Independence Day. You will find a difference. Nowhere else in the university system such type of celebration took place. And simultaneously we are going to celebrate Sri Krishna Janmashtami. All hostels are celebrating. University provides financial assistance also. All students, all inmates are taking part in celebration. And just to make your preparation competitive, we have also introduced the competition. Best drafting competition also here. And which hostel is getting that competition? Award is given by our honorable vice chancellor in a grand function. Not only this, throughout the year, hostel excellence award is also given by our honorable vice chancellor. So wherever you are living, in whosoever is the hostel, try to develop it. Try to provide your own knowledge, skill, whatever activities are taking place in the hostel. And really, that is the opportunity which is available to you. Since you are just joining, one important thing is there. Certain documents are required to be filled up by you. One very important document that is related to your health. Because in the university, though there is no need of, because our founder, Pandit Madan Mohan Malviyaji, always pleased us, dur piyo kasrat karo, nitya japo hari naam, man lagaye vidya padho, puran honge sab kaam. आप बीमार तो पड़ोगे ही नहीं, फिर दवा दारू की जरूरत नहीं पड़ेगी, अस्पताल की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी, लेकिन फिर भी हम लोग जिस एनवायरमेंट में रह रहे हैं, नेचुरली वी में फेस अ टाइप ऑफ क्राइसिस. फ्रेंड्स, काइंडली फिल अप योर फॉर्म एंड सबमिट इट इन द हेल्थ सेंटर एंड गेट इट ए डायरी. दैट डायरी इज अप्लीकेबल थ्रू आउट द एकेडमिक सेशन till 30th of June of the next year. So this is very important. This is very important that health diary must be prepared by each and every student within the short span of time. As and when you free, immediately submit it in IT directory, and in all the applications will be dispatched to the health center, and health diary for all the students will be prepared by the University Health Center and that will be delivered to you. आप कृपया ये ध्यान रखें कि सभी लोग अपना हेल्थ डायरी बनवा लें. हमारा केंद्रीय पुस्तकालय है, उसकी आपको लाइब्रेरी कार्ड्स बनते हैं, उसके लिए फॉर्म है, उनको आप भर लें. और ये दो बहुत जरूरी चीजें हैं. एक निवेदन भी है, क्षमा याचना भी है, क्योंकि बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी ने ट्रू सेंस में ओबीसी रिजर्वेशन लागू कर दिया पिछले वर्ष से. हमारे निर्माण कार्य भी चल रहे हैं और बहुत तेजी से चल रहे हैं,
लेकिन इस सत्र में हमें वो कमरे उपलब्ध नहीं हो पाए, कुछ महीने लग जाएंगे, तो शायद आपको ट्रिपल सीटेड रहना पड़ रहा है। इसके लिए हम क्षमा याचना आपसे करते हैं, काइंडली बियर विद अस एंड एज सून एज वी आर चेजिंग दोज कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्टर और दे हैव एश्योर्ड आल्सो कि जितना जल्दी हो सकेगा वो कमरे हमको देंगे। जैसे ही हॉस्टल हमारा तैयार हो जाता है पुनः आप डबल सीटेड में ही रहेंगे। इस इनकन्वीनियंस के लिए मैं छात्रों से भी और उनके परिवारजनों से भी क्षमा चाहता हूं, थोड़े विलंब से हमारे तैयार हो पाए, लेकिन आपसे इतना जरूर मेरा निवेदन है कि हॉस्टल के जो नियम है उसको आप पूरी तरह से पालन करें। साथ साथ आपके के लिए आइडेंटिटी कार्ड, मल्टीपर्पज आइडेंटिटी कार्ड एक बनता है 15-16 पेज का होता है, उसको आप तैयार कर लें, और एक लैमिनेटेड आइडेंटिटी कार्ड भी बनता है, उसका फॉर्म हमारे ऑफिस से मिलता है, हम भिजवा देंगे आईटी डायरेक्टरेट को। आप सभी लोग उसको अपना डाटा एंट्री फॉर्म भर करके डीन ऑफ स्टूडेंट्स ऑफिस भिजवा दीजिए और लैमिनेटेड आइडेंटिटी कार्ड आपको मिल जाएगा। तो दो तरह के ये जो आइडेंटिटी कार्ड है, स्टूडेंट पासबुक दैट इज ऑल्सो वेरी स्मॉल मल्टीपर्पज आइडेंटिटी कार्ड एंड वन लैमिनेटेड आइडेंटिटी कार्ड मस्ट ऑल्सो बी अवेलेबल टू ऑल ऑफ यू, क्योंकि कहीं भी आप घूमते हैं तो हम किसी भी समय आपके आइडेंटिटी कार्ड से ही आपकी आइडेंटिटी को इंश्योर करते हैं। तो कृपया जितना जल्दी हो सके आप इस चीज को बनवा लें। जो दूसरी और बातें आपसे मैं करना चाहता हूं, चूंकि समय कम है, एक निवेदन यह है कि माननीय कुलपति महोदय जितने भी हमारे नव प्रवेशी छात्र हैं उनको अपना उद्बोधन देते हैं। वो निश्चित रूप से जब पूरे विश्वविद्यालय का प्रवेश हो जाता है उसके बाद उनके अनुमति से कोई तिथि निर्धारित होती है, वो आपको सर्कुलेट की जाएगी। जिस दिन भी उसकी घोषणा होती है मैं सभी नव प्रवेशी छात्रों से अपील करता हूं कि माननीय कुलपति महोदय के उद्बोधन को आप अवश्य सुने, क्योंकि महामना के सपनों के अनुरूप जो विश्वविद्यालय की कल्पना है उसके अनुरूप कार्य करने का जो संकल्प और चरित्र निर्माण से संबंधित जो उपदेश हमारे माननीय कुलपति जी देते हैं उसको आप अवश्य सुनेंगे। मोस्ट प्रोबेबली वो थर्ड वीक ऑफ अगस्त में होता है, इतना ड्यूरेशन आप याद रखें। साथ ही साथ आपसे यह भी निवेदन है कि आप अपने हॉस्टल जो इस तरह की प्रतियोगिताएं होती हैं उसमें तो शामिल हो ही, लेकिन आप अपने व्यक्तित्व के निखार के लिए जो अन्य आयोजन होते हैं एक लर्निंग सेंटर के रूप में आप अपने हॉस्टल को डेवलप करें। और एक जो डायरेक्टर साहब ने भी कह दिया, डीन साहब ने भी कहा, मैं अपनी तरफ से रीट्रेट करता हूं, काशी हिंदू विश्वविद्यालय पूरी तरह से रैगिंग फ्री है, कोई भी इस तरह का बीच में इसको तोड़ने का प्रयास करता है तो निश्चित रूप से वो दंड का भागी बनता है। यूजीसी का जो रेगुलेशन है 2009 का, उसके लिए जितने भी उपाय हैं वो हमारे यहां अपनाए गए हैं और आप जैसे ही प्रवेश लेते हैं वो पूरे के पूरे दल सभी एक्टिव हैं, इसलिए रैगिंग से संबंधित किसी भी एक्टिविटी में आप इन्वॉल्व नहीं होंगे और दूसरे तो नहीं होंगे ही, ये हम लोगों की तरफ से सरल। तो इन्हीं शब्दों के साथ मैं पुनः आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं और भगवान विश्वनाथ से प्रार्थना करता हूं कि हमारे ये जो विद्यार्थी प्रवेश ले रहे हैं सप्लीमेंट्री तो वो दूर दूर तक उनको छुए ही नहीं, बड़े ही अच्छे अंकों से देश के भावी इंजीनियर और चरित्रनिष्ठ इंजीनियर के रूप में देश के मानव संसाधन पूंजी में वृद्धि करेंगे, यही मेरी कामना है। आप सब लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।